السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وموالاه. أما بعد، إسلامي بھائیو اور بہنوں، ہماری کل کی گفتگو پارہ نمبر 19 کی سورۃ الشعراء تک مکمل ہو چکی تھی. آج ہم سورۃ النمل سے آغاز کر رہے ہیں. نمل کا مطلب ہوتا ہے چونٹی. اس سورہ میں چونٹیوں کا تذکرہ ہے، انہی کے نام پر یہ سورہ ہے سورۃ النمل. اس سورہ کی ابتدا میں اللہ نے قرآن مجید کا تذکرہ کیا ہے، مومنوں کا اور ان کی صفات کا تذکرہ کیا ہے، اور اس کے بعد اللہ رب العالمین نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ کیا ہے کہ ان کو ہم نے نبوت دی، فرعون کے پاس بھیجا. اور فرعون کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ نے آیت نمبر 14 میں کہا، وجحدوا بها واستيقنتها انفسهم ظلما وعلوا، کہ فرعون نے اور اس کے ماننے والوں نے، اس کی پوری ٹیم نے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو دی جانے والی نشانیوں کا تو انکار کیا، لیکن واستيقنتها انفسهم، ان کے نفس کو، دل کو یقین تھا کہ موسیٰ علیہ السلام سچے ہیں، یہ نشانیاں سچی ہیں، لیکن انہوں نے انکار کیا. کیوں؟ ظلم و عدو. دو چیزیں اللہ نے بیان کی، ایک تو ظلم یعنی جو ہے حد سے تجاوز کرنا، سرکشی، اور دوسرے و عدو، دشمنی، موسیٰ علیہ السلام سے جو مخالفت تھی اس کی وجہ سے. ان دونوں وجوہات کی وجہ سے دل جس چیز کو قبول کر رہا تھا، ان لوگوں نے اس کا کیا کر دیا، انکار کر دیا. ایسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بھی ابو جہل وغیرہ کو معلوم تھا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سچے ہیں، ان کی دعوت سچی ہے، ان کا دین سچا ہے، ان کی تمام باتیں سچی ہیں، لیکن ان لوگوں نے نہیں مانا. کیوں؟ اس لیے کہ باپ دادا کے دین پر باقی رہنا چاہتے تھے، اور دوسرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے اس حوالے سے ان لوگوں کو دشمنی تھی، اس لیے انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دین قبول نہیں کیا. اس کے بعد اللہ نے سلیمان علیہ السلام والسلام کا تذکرہ شروع کیا. سلیمان علیہ السلام والسلام یہ داؤد علیہ السلام کے بیٹے ہیں، اور داؤد علیہ السلام کا تذکرہ اس سے پہلے مختصر آ چکا ہے کہ وہ لشکر جس نے جالوت کو قتل کیا تھا، جالوت کے لشکر کو شکست دی تھی، جیسا کہ پارہ نمبر 2 کے اخیر میں ہم نے ذکر کیا تھا، تو اسے تالوت کے لشکر میں داؤد علیہ السلام بھی تھے جو اس وقت نبی نہیں تھے، اور انہوں نے ہی جالوت بادشاہ کا قتل کیا تھا. بعد میں اللہ نے انہیں نبی بنایا، رسول بنایا، اور اللہ نے انہیں بہت سی نعمتوں سے نوازا. ان کی آواز بہت پیاری تھی، اور اللہ نے ان کے لیے لوہے کو نرم کر دیا تھا، وہ لوہے سے جو چاہتے جیسے چاہتے تھے بنا لیا کرتے تھے. یہ اللہ نے وَعَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدِ، اللہ نے پارہ نمبر 22 میں سورہ سبا میں بھی ذکر کیا، وہاں پر بھی ہم مختصر بیان کریں گے. تو داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کے بیٹے تھے سلیمان علیہ السلام. ان دونوں کو، باپ اور بیٹے کو، اللہ نے بہت ساری چیزوں سے نوازا تھا. انہی چیزوں میں ایک چیز علم ہے جس کو خاص طور سے یہاں ذکر کیا اللہ نے، وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاؤُدَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمًا، ہم نے داؤد علیہ السلام کو اور سلیمان علیہ السلام کو علم عطا کیا تھا. دیکھیں، اگر کسی کو آواز نہیں آ رہی ہے تو ان کا اپنا مسئلہ، باقی لوگوں کو آواز جا رہی ہے. تو ساری نعمتوں میں سب سے بڑی نعمت جو اللہ نے عطا کیا تھا، علم، اس لیے کہ بطور خاص اللہ نے اسی کا تذکرہ کیا. اچھا، علم ان لوگوں نے پایا تو اس پر اللہ کا شکر ادا کیا، کہا الحمدللہ الذی فضلنا علی کثیر من عبادہ المؤمنین، تمام تعریف اس اللہ کے لیے جس نے ہمیں فضیلت دی اپنے بہت سارے مومن بندوں پر. داؤد علیہ السلام کا انتقال ہوا تو سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام ان کے وارث بنے، اور انہوں نے لوگوں کے سامنے بات رکھی. سلیمان علیہ السلام کی بادشاہت بہت بڑی تھی، پرندوں پر، جانوروں پر، جناتوں پر، انسانوں پر، ہواؤں پر، ان سب پر ان کی حکومت تھی. ہواؤں کو جو چاہتے جیسے چاہتے حکم دیتے، ادھر سے چلو ادھر سے چلتی تھی، ادھر سے چلو ادھر سے چلتی تھی. اور انہوں نے کہا لوگوں کے سامنے کہ اے لوگوں، علمنا منطق الطیر، ہمیں پرندوں کی بولیاں سکھائی گئی، یعنی پرندے بولتے ہیں تو کیا بولتے ہیں وہ ہمیں معلوم ہو جاتا ہے، اس کا علم ہمیں عطا کیا. وہ اوتینا من کل شیء، اور اللہ نے ہر چیز سے ہمیں نماز رکھا، یہ اللہ کا بہت بڑا فضل ہے. اب ایک مرتبہ کیا ہوا، آیت نمبر 15 سے آگے یہ پوری تفصیل ہے، ہم اب اس بیچ میں آیتیں ذکر نہیں کریں گے، کیونکہ آیت نمبر 44 تک تقریباً یہی ساری باتیں اللہ نے سلیمان علیہ السلام کے تعلق سے ذکر کی.
तो सुलेमान अली सलातु सलाम का लश्कर एक मरतबा जमा किया गया, जिन्नातों का लश्कर, इंसानों का लश्कर, परिंदों का लश्कर, सब लश्कर जमा किया गया और सुलेमान अली सलातु सलाम निकले। यहां तक कि जब उस इलाके में पहुंचे जहां चूटियां रहती थी, तो एक चूटी ने, अब वो सरदार चूटी थी कि कौन सी चूटी थी अल्लाह ने नहीं जिक्र किया, सिर्फ कहा नमलतुन, एक चूटी ने कहा, पता चला कि तमाम लोगों को अपने इलाके के लोगों की फिक्र होनी चाहिए, हर एक इंसान दूसरे के ताल्लुक से फिक्र करे। तो चींटी ने कहा, ऐ चींटियों, अपनी अपनी बिलों में दाखिल हो जाओ, कहीं ऐसा ना हो कि सुलेमान और उसका लश्कर तुम्हें अनजाने में कुचल दे और तुम हलाक हो जाओ। क्या पता चला, या गोया कि चींटी भी मानती थी कि सुलेमान अली सलाम को गैब का इल्म नहीं है और सुलेमान अली सलाम गैब नहीं जानते। तभी तो चींटी ने कहा कि कहीं ऐसा ना हो कि सुलेमान हमें कुचल कर चले जाएं और उनको खबर भी ना हो। अब सुलेमान अलैहि सलाम चूंकि परिंदों की और इन तमाम जानवरों की बोलियां जानते थे, जब ये बात सुना फतबस्सम दाहिका, तो मुस्कुरा उठे, मुस्कुराए और अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए कहा, रब्बी औज़िअनी अन अशकुरा निअमतक अल्लती अनअमत अलैया, ऐ मेरे रब, तू मुझे इस बात की तौफीक दे कि मैं तेरा शुक्रिया अदा करूं तेरी उन नेमतों पर जो तूने मुझ पर की हैं और मेरे माँ बाप पर की हैं, जो तूने मुझ पर की हैं और मेरे माँ बाप पर की हैं। ऐ अल्लाह, तू मुझे इस बात की तौफीक दे कि मैं इन नेमतों पर तेरा शुक्र अदा करूं। और क्या कहा, ऐ अल्लाह, तू मुझे ऐसे नेक अमल की तौफीक दे जो तूने मुझ पर की है, मेरे माँ बाप पर की है नेमतें, और वह अनआमल सालिहन तरदा, और तू मुझे ऐसे नेक अमाल की तौफीक दे जिससे तू राजी हो। वह अदखिलनी बिरहमतिका फी इबादिका सालिहीन, और अल्लाह तो अपनी रहमत के जरिए मुझे अपने नेक बंदों में दाखिल कर ले। ये उन्होंने दुआ किया। अच्छा, उसके बाद आगे बढ़े जब, तो परिंदों को देखा, परिंदों का लश्कर देखा। अब देखे सुलेमान अलैहिस्सलाम कितने अजीम बादशाह हैं, परिंदों का लश्कर उन्होंने देखा तो उन्हें एक परिंदा गायब नजर आया, इतने सारे परिंदों में एक परिंदा गायब हुआ तो नोटिस कर लिया, कहा क्या हुआ, मालिया ला अरल हुदूद, मुझे हुदूद नजर नहीं आ रहा, हम काना मिनल गायबीन, क्या वो वाकई गायब है, क्या वो वाकई गायब है, अगर वो गायब है तो मैं उसको बहुत सख्त सजा दूंगा, या उसको कत्ल कर दूंगा, जबह कर दूंगा, या वो मेरे पास अपने गायब होने का कोई जो है सही सबूत लेकर के आए कि रीजन लेकर के आए कि क्यों गायब था। थोड़ी देर गुजरी, हुदूद परिंदा आया और आकर के क्या कहता है, अहत तो बिमा लम तुहित भी, इल्म आपको मजबूत बनाता है, इल्म आपको निडर बनाता है, इल्म आपको बेखौफ बनाता है, इल्म आपको अजीम बनाता है। कहने लगा, इतने बड़े बादशाह के सामने कहता है हुदूद, छोटा सा परिंदा, इन्नी अहत तो बिमा लम तुहित भी, मैं ऐसी खबर लेकर के आया हूं जो आपको भी नहीं पता है, जो आपको भी नहीं पता है, और मैं सबा से, सबा नाम का इलाका है जो यमन में, मैं वहां से एक बहुत पक्की खबर लेकर के आया, क्या खबर है। कहने लगा कि मैंने एक औरत को देखा कि वो औरत लोगों की बादशाह बनी बैठी है, जिम्मेदार है, और उसका बहुत बड़ा तख्त है, मैंने उसको और उसकी कौम को देखा कि वो लोग अल्लाह को छोड़ करके सूरज के सामने सजदा करते हैं, और शैतान ने उनके आमाल को खूबसूरत बना करके पेश किया हुआ है, और जो है वो अब लगता है हिदायत पर नहीं आने वाले हैं, और वो लोग अल्लाह का सजदा क्यों नहीं करते जिस अल्लाह ने आसमान और जमीन की सारी चीजों को बनाया है, पैदा किया है, वही सारी चीजें जानता है, अल्लाह के सिवा कोई सच्चा माबूद नहीं, वही बहुत बड़े अर्श का रब है। ये पूरी बात उसने रखी, गोया कि परिंदा भी मानता है कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है। तो सुलेमान अलैहि सलाम ने जब बात सुनी तो फौरन कबूल नहीं कर लिया, कहा अच्छा ठहर, हम देखेंगे कि तू सच बोल रहा है या झूठ बोल रहा है। एक लेटर लिखा, कहा ये लेटर लेकर के सबा जाओ, और वो उसे वहां की जो मलिका है, मलिका सबा, जिसका नाम बिल्किस बयान करते हैं जबकि नाम कहीं आया नहीं है, कहा उसको ले जाकर के दो और फिर देखो कि उनका क्या रिस्पॉन्स आता है, वो लोग क्या जवाब देते हैं। गया, लेटर दिया, उस मलिका ने लेटर लिया, लेटर लेने के बाद अपने बड़े बड़े उजरा को, मिनिस्टर्स को बुलाया, बुलाने के बाद कहती है, इन्नहु मिन सुलेमान व इन्नहु बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, एक खत मिला है जो सुलेमान की तरफ से है, जिस खत का आगाज बिस्मिल्लाह से होता है, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, और उसके बाद लिखा है अल्लाह तआलू अलैया व अतूनी मुस्लिमीन, कि तुम सरकशी ना करो और हमारे पास मुसलमान होकर के या सरेंडर होकर के हमारे पास आ जाओ। तो फिर मलिका ने कहा कि अय मेरे उजरा, बताओ मुझे, बताओ कि मुझे क्या करना चाहिए, जब तक तुम लोग कुछ नहीं कहोगे मैं कुछ नहीं करूंगी। तो उन लोगों ने कहा नहनु लू कुव्वतिन वलू बासिन शदीद, हम बड़े मजबूत हैं, जंगजू हैं, लड़ाका हैं, आप जो हुक्म दे हम लड़ने के लिए तैयार हैं। तो मलिका ने कहा ये कोई मामूली बादशाह नहीं है, ये ऐसा बादशाह है कि जहां जाता है वहां के लोगों को तबाहो बर्बाद करके रख देता है, इज्जत वालों को जलील कर देता है, और वो ऐसा जरूर करता है। मैं एक काम करती हूँ,
मैं कुछ तोहफे तहाइफ दे करके इस बादशाह को अपने फेवर में करने की कोशिश करती हूँ और देखती हूँ भेज करके लोगों को कि क्या रिस्पॉन्स आता है। बहुत सारा तोहफे तहाइफ दे करके भेजा। जब सुलेमान अली सलाम के पास ये लोग पहुंचे तो सुलेमान अली सलाम ने कहा, अतुमिद्दूनी बिमाल, क्या तुम लोग मुझे माल दे करके अपने फेवर में करना चाहते हो? फमा आतानी अल्लाह खैरुम मिम्मा आताकुम, अल्लाह ने जो दिया है मुझे वो तुम्हारे पास तमाम चीजों से बेहतर है। जाओ अपना ये तोहफा लेकर के खुश रहो और अपनी मलिका को कह देना हम ऐसा लश्कर लेकर के आएंगे जिस लश्कर से मुकाबला करने की तुम्हारे अंदर ताकत नहीं होगी, फिर हम तुम सबको जलील और रुसवा करके रख देंगे। ये लोग चले गए। इधर से सुलेमान अलैहि सलाम ने अपने लोगों के दरमियान कहा कि कौन है जो मलिका सबा का बड़ा तख्त लेकर के हमारे पास आ जाए इससे पहले कि वो लोग सरेंडर होकर के हमारे पास आए। तो एक मजबूत जिन उठा, कहता है कि मैं लेकर के आऊंगा। कितनी देर में? इतनी देर में कि आप अपनी जगह से उठ करके खड़े हो जाएं, बस इतनी देर, और मैं ताकतवर भी हूँ, लेकर के आ जाऊंगा और अमानतदार भी हूँ, कोई खयानत नहीं करूंगा। कहा ये तो देर हो जाए, ये तो देर हो जाएगी। कहा और कोई? तो एक बंदा उठा, इंसान था जिसके पास इल्म था। उसने कहा, अना आती कभी कबल अन यर्तद्द इलैका तरफ, आपकी पलक झपके उससे पहले ही मैं लेकर के आ जाऊंगा। इतनी इतनी कम देर? ठीक है। फलम्मा रआहु मुस्तकिरन, अब उस बंदे ने ये काम कर लिया, अल्लाह की इजाजत से करामत हुई और वो तख्त यहाँ पर आ गया और सुलेमान अलैहि सलाम ने अपने पास उसको देखा तो अल्लाह का शुक्र अदा किया, हादा मिन फजल रब्बी, ये मेरे रब का शुक्र है, लियबलुअनी अशकुरु अम अकफुर, मेरा रब मुझे आजमाना चाहता है कि मैं उसका शुक्रिया अदा करता हूँ कि नाशुक्री करता हूँ। जो शुक्रिया अदा करेगा वो अपने लिए करेगा, जो नाशुक्री करेगा तो मेरा रब बेनियाज है, उसे जरूरत नहीं है। और उसके बाद कहा कि इसके तख्त को थोड़ा चेंज करके रख दो, वो आएगी तो देखते हैं पहचान पाती है कि नहीं पाती है। ये लोग कुछ देर में, कुछ वक्त में ये लोग पूरा तमाम लोग आ गए, मलिके सबा भी आ गई और सुलेमान अली सलातु वसलाम के पास दरबार में लोग पहुंचे। सुलेमान अली सलाम ने कहा कि ये क्या तुम्हारा अर्श है, ये तख्त तुम्हारा है? तो उसने कहा लगता तो है। सुलेमान अलैहि सलाम की बादशाहत देखिए, कारीगरी देखिए, महारत देखिए, ऐसा उसके तख्त को चेंज कर दिया कि रोजाना बैठने वाली कह रही है कि लगता है कि मेरा है। और उसके बाद हजरत सुलेमान अलैहि सलातु सलाम ने उसको अपनी नबुवत के बारे में बताया, उसको अपने जो है महल का दीदार कराया, विजिट कराया, और महल में जब ले जाने लगे, शीशे का महल तैयार किया था, तो जब वो अंदर घुसने लगी तो उसको लगा पानी है। उसने अपने शलवार या जो भी उसने पहन रखा था उसके पाइचे ऊपर उठा लिए कि कहीं भीग ना जाए। सुलेमान अलैहि सलाम ने कहा, इन्नहु सरहु मुमर्रदु मिन कवारीर, ये शीशे का बना हुआ महल है और तुम्हें लगा कि ये पानी है। उस औरत को अपनी गलती का और अपनी जो है हमाकत का एहसास हुआ और उसने सुलेमान अलैहि सलात वसलाम की अजमत को तस्लीम कर लिया और दुआ किया, रब्बी इन्नी ज़लमतु नफ्सी, ऐ मेरे रब, मैंने अपने ऊपर जुल्म किया है और मैं सुलेमान अलैहि सलाम के साथ इस्लाम लाती हूँ, ईमान लाती हूँ, और ऐ अल्लाह मैं तुझे अपना रब तस्लीम करती हूँ। इस तरीके से वो मुसलमान हो गई। और फिर उसके बाद क्या हुआ, अल्लाह ने इसका तذکرہ नहीं किया है। अब यहाँ पर लोग कहते हैं सुलेमान की बिलकिस की शादी हो गई थी, अल्लाह आलम शादी हुई थी कि नहीं थी। उसके बाद हजरत सालेह अलैहि सलाम का अल्लाह ने तذکرہ किया, इस हवाले से हम गुफ्तगू कर चुके हैं, और लूत अलैहि सलाम का अल्लाह ने तذکرہ किया, और इस पारे के अखीर में, जो 1900 पारा चल रहा है, इस पारे के अखीर में अल्लाह ने एक सवाल किया है, अल्लाहु खैरुन अम्मा युशरिकून, क्या अल्लाह बेहतर है या वो माबूद बेहतर हैं जिनको ये लोग अल्लाह के साथ शरीक करते हैं? अब अल्लाह ने इस सवाल का जवाब दिया है पारा नंबर 20 की इब्तिदा में कई तरीके से। अल्लाह ने कहा, क्या वो अल्लाह जिसने आसमानों जमीन को पैदा किया, तुम्हारे लिए आसमान से पानी नाजिल किया, पानी के जरिए मुख्तलिफ तरह के गल्ले पैदा किए, पेड़ और पौधे बनाए, क्या उस अल्लाह के साथ कोई और माबूद है? फिर अल्लाह ने कहा, अल्लाह ने जमीन को तुम्हारे लिए ठहरने की जगह बनाया, जमीन में नहरें जारी कर दिया, जमीन में जो है जलजला ना आए, अल्लाह ने पहाड़ बना दिए, क्या उस अल्लाह के साथ कोई माबूद है? क्या वो अल्लाह जो परेशान हाल की दुआ को कबूल करता है, जो बीमारियां परेशानियां दूर करता है, जो तुम्हें जमीन का खलीफा बनाता है, क्या उस अल्लाह के साथ कोई है? फिर अल्लाह ने कहा, क्या वो अल्लाह जो तुम्हें समंदर में और जमीन में रास्ता दिखाता है, अंधेरों में रास्ता दिखाता है, और अपनी रहमत के नाजिल करने से पहले खुशखबरी देने वाली हवाएं भेजता है, क्या उस अल्लाह के साथ कोई है? क्या वो अल्लाह जिसने तुम्हें पहली मर्तबा पैदा किया, फिर दोबारा भी तुम्हें उठाएगा, तुम्हें आसमान से जमीन से रोजी देता है, क्या उस अल्लाह के साथ कोई है? क्या वो अल्लाह जो आसमानों जमीन का गैब जानता है, क्या उस अल्लाह के साथ कोई है? इन्हें तो कुछ भी नहीं पता कि ये दोबारा कब उठाए जाएंगे। तुम किसको अल्लाह के साथ शरीक कर रहे हो, किसको अल्लाह का पार्टनर बना रहे हो? सोचो, गौर करो और अल्लाह की जात को तस्लीम करो।
उसके बाद इसी किस्म की कुफरिया चीजों का अल्लाह ने तस्करा किया है कि इंसान ऐसा ऐसा है कि वो इंसान कुफर करता है, कहता है कि हमें दोबारा उठाया जाएगा। कुरान का अल्लाह ने तस्करा किया कि कुरान बनी इसराइल के बारे में बताता है कि बनी इसराइल अक्सर मामलात में इख्तलाफ में पड़े हुए थे। आयत नंबर 82 में अल्लाह ने कयामत से पहले की बड़ी निशानी का तस्करा किया है कि अल्लाह जमीन से एक जानवर पैदा करेगा, जमीन से एक जानवर पैदा करेगा जो जानवर लोगों के दरमियान आएगा, लोगों से बातचीत करेगा। अल्लाह ने कहा तुकल्लिमुहुम, सूरतुन नमल की आयत नंबर 82 में अल्लाह ने कहा ये जानवर जमीन से निकलेगा और निकल करके लोगों से बात करेगा और कहेगा अन्नन्नास कानू बी आयातिना ला यूकिनून, कि लोग हमारी आयतों पर यानी अल्लाह की आयतों पर उसकी बातों पर यकीन नहीं रखते थे, लोगों के बारे में वो लोगों को बताएगा। ये भी कयामत की एक बड़ी निशानी है। उसके बाद अल्लाह ने कयामत का तस्करा किया है कि उस दिन हम सारे लोगों को जमा करेंगे, किसी पर जुल्म नहीं किया जाएगा, सूर में फूक मारा जाएगा, तमाम लोग बेहोश हो जाएंगे, फिर दोबारा सूर में फूक मारा जाएगा, अल्लाह ताला सब लोगों को उठाएगा। और आयत नंबर 89 में अल्लाह ने कहा जो नेकी करेगा वो अपने लिए करेगा और उस दिन उसको कोई परेशानी कोई घबराहट नहीं होगी, और जो बुराई करेगा उसके चेहरे के बल उसको घसीट करके जहन्नम के अंदर डाल दिया जाएगा। अल्लाह ने कहा मुझे इस बात का हुक्म दिया गया है, नबी के जरिए नबी से कहलवाया अल्लाह ने कि आप कहिए कि मुझे इस बात का हुक्म दिया गया है कि मैं इस शहर के यानी मक्का शहर के रब की इबादत करूं, और मुझे इस बात का हुक्म दिया गया है कि मैं मुसलमान बनकर के रहूं, मुझे कुरान की तिलावत करने का हुक्म दिया गया है, जो हिदायत इख्तियार करेगा वो अल्लाह। सूर के बारे में हम बाद में बताएंगे जब उसका कोई तस्कर आएगा खास तौर से। और फिर उसके बाद अल्लाह ने कहा जो हिदायत इख्तियार करेगा वो अपने लिए, जो बुराई पर रहेगा जाहिर सी बात है उसका अंजाम बुरा होने वाला है। उसके बाद सूरतुल कसस का आगाज होता है। सूरतुल कसस, कसस ये किस्सा की जमा है, और कसस यानी किस्से कहानियां स्टोरीज। इस सूरा में बुनियादी तौर से दो किस्से अल्लाह ने बयान किए, वैसे तो कई एक किस्से हैं लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम के अलग अलग किस्से अल्लाह ने बयान किए हैं, तो गोया कि वो पूरा एक किस्सा है। और दूसरा किस्सा कारून का अल्लाह ने तस्करा किया, कारून का किस्सा जिक्र किया है। मूसा अलैहिस्सलाम ये पारा नंबर 20 में, जैसा कि हम पहले भी कई बार कह चुके हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम के बचपन का वाकया अल्लाह ने पारा नंबर 20 में बयान किया है। तो मूसा अलैहिस्सलाम जिस जमाने में पैदा हुए उस जमाने में फिरौन की तरफ से एक ऑर्डर ये पास हुआ था कि जो भी बच्चा पैदा हो उसको कत्ल कर दिया जाए, यानी औला बेटा। क्यों उसने ऐसा किया था? क्योंकि नुजूमियों के जरिए उसको ये खबर मिली थी। पहले क्या करते थे, जिन वगैरह आसमान में जाते थे, बातें सुनते थे, वहीं से किसी जिन ने बात सुना और किसी नुजूमी को बताया, उस नुजूमी ने, नुजूमी यानी जो सितारे को देख करके जो है फ्यूचर बताते हैं, तो उसने जो है फिरौन को बताया कि एक बंदा पैदा होने वाला है जो तुम्हारी हुकूमत के लिए खतरा होगा। इसने ये कानून जारी कर दिया कि जो भी बेटा लड़का पैदा हो उसको कत्ल कर दिया जाए। अब मूसा अलैहिस्सलाम के जमाने में ये कानून पास हुआ। मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिस साल पैदा किया उस साल ये कानून था कि बेटे तमाम के तमाम जो है कत्ल कर दिए जाए। अब जब मूसा अलैहिस्सलाम अपनी माँ के पेट में थे, अल्लाह ने इंतजाम किया, बाकायदा फिरौन की पुलिस सर्च करती थी कि कहीं कौन सी औरत हमल से है, उसके यहाँ बच्चा पैदा होने वाला है, तो जब बच्चा पैदा होगा तो देखा जाएगा कि बेटा है कि बेटी है, उसी के हिसाब से फैसला होगा। तो अल्लाह ने ऐसा इंतजाम कर दिया कि मूसा अलैहिस्सलाम की माँ के हमल के बारे में किसी को मालूम नहीं चला। मूसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए। अब जब मूसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए तो फिरौन की मूसा अलैहिस्सलाम की माँ को यह डर लाहिक हुआ कि मेरे बच्चे को कत्ल कर दिया जाएगा। तो अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम की माँ के दिल में ये बात डाली कि ऐ मूसा की माँ आप अपने बच्चे को दूध पिलाइए। फइदा खिफ्ती, आयत नंबर 7 में अल्लाह ने कहा जब आपको डर हो कि फिरौन की पुलिस पकड़ लेगी तो आप अपने बच्चे को एक संदूक में बंद करके आप दरिया के अंदर डाल दीजिए। वला तखाफी वला तहजनी, आप डरिए नहीं परेशान ना होइए। इन्ना रादुहु इलैकी, हम आपके बच्चे को आपकी तरफ लौटाएंगे, जरूर लौटाएंगे। वजाइलूहु मिनल मुरसलीन, और हम आपके बच्चे को रसूल भी बनाएंगे। ये अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम की माँ के दिल में ये बात डाल दी। अब जब उनको डर लाहिक हुआ तो मूसा अलैहिस्सलाम की माँ ने अपने बच्चे को संदूक में बंद किया और उसे दरिया के हवाले कर दिया। अब जब दरिया में हवाले किया तो ये संदूक जा करके फिरौन के महल के सामने रुक गया और फिरौन के दरबारी पुलिस ने उसको उठाया और फिरौन के जो है दरबार में ले गए। फल्तकतहु आलु फिरौन लियकून लहुम अदुव महज़न, उन लोगों ने ले लिया। अब जब फिरौन की बीवी आसिया ने देखा, तो अभी तो फिरौन की बीवी थी,
नॉर्मल मामला था, क्योंकि अभी मुसलमान और इस्लाम लाने की बात नहीं थी। तो इसलिए मूसा अलैहिस्सलाम जब उनके पास पहुंचे और मूसा अलैहिस्सलाम ने उनको देखा, मूसा अलैहिस्सलाम को लोगों ने देखा, फिरौन की बीवी ने भी देखा, तो फिरौन की बीवी ने फिरौन से कहा, ला तक्तुलू, कि इसे कत्ल मत करो, ऐसा अनफाना, हो सकता है ये हमारे काम का हो, औ नत्तखिदहू वलदा, या इस बच्चे को हम अपना लड़का बना ले। वहुम ला यशुरून, अल्लाह ने कहा कि वो लोग क्या कर रहे थे उसका एहसास खुद उनको भी नहीं था, इसका एहसास खुद इनको नहीं था। इधर मूसा अलैहिस्सलाम की माँ परेशान कि मेरा बच्चा चला गया, न जाने उसके साथ क्या होगा, उसके साथ क्या होगा। तो उन्होंने अपनी बेटी यानी मूसा अलैहिस्सलाम की बहन से ये कहा था, कुसी, कि इसके पीछे पीछे जाओ, इस संदूक का पीछा करो, फबा सूरत भी अनजुनूब, और चुपके चुपके देखो कि ये लोग इस संदूक के साथ क्या करते हैं। अच्छा, फिर ये संदूक जब पहुंचा तो मूसा अलैहिस्सलाम की बहन भी चुपके से महल के अंदर दाखिल हो गई। अब वहां जब पहुंची तो देखा कि मेरा भाई किसी औरत का दूध नहीं पी रहा है, दूध पिलाने का इंतजाम किया जा रहा, और कत्ल ना करने का फैसला हो चुका था, फिरौन ने अपनी बीवी की बात मान लिया था कि चलो ठीक है, हो सकता है ये बच्चा हमारे काम का, उसको कत्ल नहीं करते, हमारे यहाँ कोई औलाद नहीं, इसको हम अपना लड़का बना लेंगे। अब जब अलग अलग औरतों का इंतजाम किया गया कि मूसा अलैहिस्सलाम छोटे हैं, दूध पिलाया जाए, तो अल्लाह ने हराम कर दिया सारी औरतों का दूध, किसी का दूध कबूल नहीं कर रहे हैं। तो मूसा अलैहिस्सलाम की बहन परेशान कि मेरा भाई जो है परेशान है, भूख लग रही है उसको, किसी औरत का दूध कबूल नहीं कर रहा, तो आगे बढ़ी और कहने लगी, हल अदुल्लुकुम अला अहली बैत, क्या मैं एक ऐसा घर ना बताऊं जिस घर वाले इस बच्चे की देख रेख करें और वो लोग इसकी मुकम्मल निगरानी करें। तो कहा ठीक है बताओ। अब उन्होंने बताया कि फला औरत को बुलाइए, बुलाया गया मूसा अलैहिस्सलाम की माँ को, मूसा अलैहिस्सलाम को उन्होंने अपने अपनी गोद में बिठाया और अपने जो है सीने से लगाया और बच्चा दूध पीने लगा। इस तरीके से अल्लाह कहते, फरददना हु इला उम्मी, हमने मूसा अलैहिस्सलाम को उनकी माँ के पास वापस कर दिया, लौटा दिया। क्यों? कई तकर्र आइन हुआ, ताकि उनकी आंखों को ठंडक मिले, वला तहजन, वो परेशान ना हो, वली तालमा, और ताकि वो जान ले, अन्न वाद अल्लाही हक, कि अल्लाह का वादा सच्चा है, अल्लाह ने जो वादा किया था कि ऐ मूसा की माँ, हम आपके बच्चे को लौटाएंगे, उसको रसूल बनाएंगे, अल्लाह का वादा सच्चा है, ताकि मूसा की माँ जान ले, और ये भी कि अल्लाह कैसे इंतजाम करता है कि फिरौन ने कत्ल करने का फरमान जारी किया, अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम को बचा लिया, अल्लाह ने फिरौन के घर में मूसा अलैहिस्सलाम की परवरिश करवाई, अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम की माँ को मूसा के पास पहुंचा दिया, और मूसा अलैहिस्सलाम की माँ ने अपने बच्चे को दूध पिलाया, और साथ ही साथ दूध पिलाने का मुआवजा भी, कि दूध पिलाने की तनख्वाह भी मिल रही है। ये सारा मामला अल्लाह ने कर दिया। अल्लाह ने कहा, वलाकिन अक्सरहुम ला यालमून, लेकिन अक्सर लोगों को नहीं पता है कि अल्लाह कितना अजीम है और वो क्या कर सकता है। उसके बाद अल्लाह ने कहा, अब मूसा अलैहिस्सलाम धीरे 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 बड़े हो रहे हैं, यहाँ तक कि मूसा अलैहिस्सलाम जवान हो गए, मजबूत हो गए, तो अल्लाह कहते हैं आयत नंबर 14 में, हमने उनको नबी बना दिया, उनको हमने इल्म अता कर दिया। अब एक दिन मूसा अलैहिस्सलाम जब बड़े हो गए, अब जाहिर सी बात है फिरौन के इलाके में और फिरौन के एरिया में, फिरौन के महल में रह रहे हैं, एक दिन शहर में निकले, सुबह सुबह देखा कि दो लोग लड़ रहे हैं, एक फिरौन के जो है खानदान का है, कबीले का है, और एक मूसा अलैहिस्सलाम यानी एक किबती है और एक बनी इसराइल में से, दोनों लड़ रहे हैं। और मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने कबीले वाले बंदे का साथ दिया और दूसरे वाले बंदे को, जो फिरौन का आदमी था, उसको एक मुक्का मारा, नबी थे, ताकत होती है, 40 आदमियों की ताकत होती है, मारा एक मुक्का, मर गया। अब जब देखा कि मर गया तो कह रहे, ये मुझसे एक शैतानी काम हो गया, ये शैतानी काम है, हाद अमीन अमल शैतान, और शैतान दुश्मन है, हमें नुकसान पहुंचाना चाहता है। अल्लाह से माफी मांगी, रब्बी इन्नी ज़लम तो नफ्सी फ़ग़फ़िरली, अल्लाह मुझे माफ कर दे, तो चुनांचे अल्लाह ने माफ कर दिया। अब एक दिन और मूसा अलैहिस्सलाम एक और दूसरे दिन ही मूसा अलैहिस्सलाम फिर से निकले, देखा कि वही कल इनके अपने कबीले का खानदान का बंदा फिर से आ जाएगा और दूसरे बंदे के साथ लड़ाई कर रहा है। मूसा अलैहिस्सलाम ने सोचा कि चले झगड़ा छुड़ा दें, ये बंदा समझा कि मुझे मारने के लिए आ रहे हैं। मूसा अलैहिस्सलाम से कहता है, तुरीदु अन तक्तुलनी कमा कतलत नफ्स नफ्सम बिल अम्स, अभी तक किसी को नहीं पता था कि कल वाले बंदे को मारा किसने। ये कहता है कि क्या आप मुझे ऐसे ही कत्ल कर देना चाहते हैं जैसे कल आपने एक बंदे का कत्ल कर दिया था, आप तो बड़े झगड़ालू हैं, आप खैरखा और अच्छे नहीं लगते। अब जब ये इसने ऐलान कर दिया तो सारे लोगों को मालूम हो गया कि फिरौन के आदमी को कत्ल करने वाला कोई और नहीं है बल्कि मूसा है। अब मूसा अलैहिस्सलाम कातिल साबित हो गए, तो अब फिरौन के दरबार में प्लान बनने लगा कि कातिल के साथ क्या किया जाए। मूसा अलैहिस्सलाम अलग परेशान, अल्लाह ने ऐसी परेशानी में उनके लिए इंतजाम कर दिया,
और एक बंदे को अल्लाह ने भेजा जो फिरौन के खानदान का था, लेकिन मूसा अलैहि सलाम पर वो ईमान ले आया था। उसका तस्करा अल्लाह ने यहाँ भी किया है, पारा नंबर 24 में भी किया है। वो बंदा उस मीटिंग में शामिल था कि जिस मीटिंग में मूसा अलैहि सलाम को कत्ल करने का प्लान बनाया गया कि बदले में इनको भी कत्ल कर दिया जाए, इन्होंने हमारे आदमी को मारा। वो बंदा भागता हुआ आया, मूसा अलैहि सलाम के पास पहुंचा, कहने लगा कि तमाम लोग आपको कत्ल करने का प्लान कर रहे हैं, मशवरे हो रहे हैं, फखरुज, आप यहाँ से निकल जाइए, इन्नी लका मिनन नासिहीन, मैं आपका खैरखा हूँ। फखरज मिन्हा, मूसा अलैहि सलाम ने मिस्र को छोड़ दिया, खाइफन, डरते हुए, तरक्कबु, चुपके चुपके वो इलाका छोड़ दिया और दुआ करने लगे, रब्बी नजीनी मिनल कौमी ज़ालिमीन, ऐ मेरे रब मुझे जालिम कौम से नजात दे दे। ये दुआ करते हुए निकले और मदियन की तरफ गए, मदियन की तरफ गए और रास्ते में ये भी दुआ कर रहे थे, असा रब्बी अन यहदियनी सवा असबील, मुमकिन है कि अल्लाह ताला मेरा रब मुझे सीधा रास्ता दिखाए, सही रास्ता बताए कि कहाँ जाना है कहाँ नहीं जाना। अब मूसा अलैहि सलाम मदियन पहुंचे तो मदियन में एक इलाका था जहां लोग पानी भरने के लिए आते थे, जानवरों को पिलाते थे, घर के इस्तेमाल के लिए लेकर के जाते थे, लाइन लगी होती थी, सारे लोग पानी ले रहे हैं, पिला रहे हैं, पी रहे हैं और लेकर के जा रहे हैं। मूसा अलैहि सलाम ने सब देखा और वहीं पर देखा कि दो लड़कियां, दो औरतें खड़ी हुई हैं, अलग हैं, अलग खड़ी हुई हैं। पूछा कि तुम लोग अलग क्यों हो, पानी नहीं लेना है? का लेना है, लेकिन जब तक ये सारे चरवाहे पानी लेकर के नहीं जाते हैं तब तक हम पानी नहीं लेते, यानी हम मर्दों से मिलती नहीं, वह अबू ना शेख उन कबीर, और हम हमारे यहाँ पानी लेने आने का मकसद ये है कि हमारे अब्बा बहुत बूढ़े हैं, इसलिए हमें पानी मजबूरन लेने आना पड़ा है, वरना हम नहीं आते। मूसा अलैहिस्सलाम ने इंतजाम किया, सारे लोग चले गए और कुएं पर जो पत्थर रखा जाता था वो पत्थर रख दिया, और मूसा अलैहिस्सलाम ने उस पत्थर को अकेले हटाया जिसको हटाने के लिए कई आदमी लगते थे, और फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने पानी कुएं से निकाला, इन दोनों लड़कियों को पानी दिया, उन दोनों लड़कियों ने पानी लिया, चली गई, और मूसा अलैहिस्सलाम एक दरख्त के साये में आए बैठे और अल्लाह से दुआ मांगी। ये दुआ मांगा कीजिए, आयत नंबर 24 में ये दुआ है, बड़ी अहम दुआ है, जिस भी चीज की आपको जरूरत हो ये दुआ कीजिए, और रब्बी इन्नी लिमा अनजलता इलैया मिन खैरिन फकीर, का अल्लाह जो भी तू मुझे खैर दे दे मैं उसका मोहताज हूँ, जरूरतमंद हूँ। मूसा अलैहिस्सलाम ने ये दुआ मांगा, दुआ मांग करके वहीं बैठे हुए हैं। थोड़ी देर में उन्हीं दोनों लड़कियों में से एक लड़की शर्मो हया के साथ, यानी मुकम्मल पर्दे और औरत होने का ख्याल करते हुए आई मूसा अलैहिस्सलाम के पास, कहने लगी आपको हमारे अब्बा बुला रहे हैं। क्यों बुला रहे हैं? ताकि आपने हमारे लिए जो पानी निकाल करके दिया उसका आपको बदला दिया जाए, मुआवजा दिया जाए। कहा ठीक है। मूसा अलैहिस्सलाम चलने लगे, रास्ते में आगे लड़की चल रही है, चूंकि रास्ता उसको मालूम है, मूसा अलैहिस्सलाम पीछे चल रहे हैं, लेकिन चूंकि हवा वगैरह चल रही है, कपड़े उड़ रहे हैं, बेपर्दगी का खतरा हो रहा है, मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा नहीं मैं आगे चलता हूँ, तुम पीछे पीछे चलो, जहां मैं रास्ता भटकूंगा वहां मुझे बता देना। मूसा अलैहिस्सलाम चल रहे हैं, घर पहुंचे, पूरा किस्सा बताया मूसा अलैहिस्सलाम ने, कौन हूँ, कहाँ से आया हूँ। अब ये दोनों लड़कियों के बाप कौन थे, बाज लोगों ने कहा शुएब अलैहिस्सलाम, बाज लोगों ने कोई और तस्करा किया, बहरहाल जो भी रहे पूरा किस्सा बताया, तो लड़कियों के बाप ने तसल्ली दी, ला तखफ, घबराइए नहीं, आप जालिम कौम से बहुत दूर आ चुके हैं, परेशान होने की जरूरत नहीं है। उन्हीं दोनों लड़कियों में से एक लड़की ने कहा कि अब्बू जान आप इनको हमारे यहाँ काम पर रख लीजिए, हमारे यहाँ घर में काम वाले बंदे की जरूरत है, और काम वाले के अंदर जो दो खूबियां होनी चाहिए, ताकतवर और अमानतदार, वो दोनों खूबियां इनके अंदर है। कैसे? ताकतवर इस तरीके से कि उसे कुएं पर रखे हुए पत्थर को अकेले हटाया, ताकतवर है। अमानतदार कैसे? रास्ते में आते हुए इन्होंने मेरी इज्जत का ख्याल रखा है, लिहाजा ये अमानतदार भी है। कहा ठीक है। दोनों लड़कियों में से कहने लगे अय मूसा, मैं अपनी दोनों बेटियों में से एक बेटी से आपका निकाह कर देता हूँ। मुफस्सिरीन ने लिखा उसी लड़की से निकाह हुआ जो बुलाने गई थी, इसलिए कि अल्लाह ने शर्म हया के साथ उसका तस्करा किया है, और उसी लड़की से मूसा अलैहिस्सलाम का निकाह हुआ। कहने लगे इन दोनों लड़कियों में से एक लड़की से मैं आपका निकाह कर देता हूँ, मेहर क्या होगा कि आप हमारे यहाँ 8 साल काम करेंगे, अगर 10 साल करते हैं बहुत अच्छी बात है, मैं आपको 8 साल के बाद मजबूर नहीं करूंगा, आप मुझे नेक पाएंगे। मूसा अलैहि सलाम ने कहा ठीक है। निकाह का मामला तय हो गया, 8 साल मेहर करार पाया और 2 साल और करते हैं तो बहुत अच्छी बात है। मूसा अलैहि सलाम ने कहा ठीक है, ये हमारे दरमियान ये एग्रीमेंट हो गया, और हमारे इस निकाह पर वकील कौन है? अल्लाह है, अल्लाह वकील है। मूसा अलैहि सलाम दूल्हा है, और जो है एक बेटी दुल्हन है, और दुल्हन का बाप वली है, और मेहर 8 साल तक मजदूरी करना है। इस तरीके से एक दुआ की वजह से मूसा अलैहि सलाम को घर मिल गया, काम मिल गया, औरत मिल गई, नेक औरत मिल गई, और रहने के लिए ठिकाना और जगह मिल गया। ये मूसा अलैहि सलाम के बचपन का, नौजवानी का, निकाह का वाकया अल्लाह ने जिक्र किया है। अब जब
10 साल गुजर गए, 8 साल नहीं 10 साल जब गुजरे, मूसा अलैहिस्सलाम अपनी बीवी को लेकर के निकले, रास्ते में आग की जरूरत पड़ी और आग ले एक उन्हें एक आग नजर आई। मूसा अलैहिस्सलाम जब आग लेने के लिए गए तो देखा कि वहां पर अल्लाह ने उनको आवाज दी, पुकारा, और वहीं पर अल्लाह ने उनको नबी बनाया। और उसके बाद का पूरा वाकया आपको बताया गया है कि अल्लाह ने उन्हें फिरौन के पास भेजा, फिरौन के पास गए, बातचीत हुई, गुफ्तगू हुई, ये सारा मामला हुआ, और फिर कैसे तमाम तर बातें हुई ये तस्करा हम कर चुके हैं, और ये सारी गुफ्तगू तकरीबन आयत नंबर 50 तक फैली हुई है और वहां तक जाती है। आयत नंबर 50 तक हमने गुफ्तगू की है और आज की गुफ्तगू हम यहीं पर खत्म करेंगे। कल आयत नंबर 51 से आगे की जो आयतें हैं उसमें खास तौर से अबू तालिब का एक वाकया है और कारून का एक वाकया है, और उसके बाद सूरतुल अनकबूत, सूरतुल रोम और कई एक सूरतों का इंशाअल्लाह कल हम आपके सामने तस्करा करेंगे। क्योंकि आज जुमा था, वक्त भी हो गया, जुमा था, जुमा का खुतबा देना, उसके बाद थी चीजें, तो इसलिए वरना हम और चीजें आपके सामने बयान करते। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सभी को कुरान की बातें सुनने, पढ़ने, समझने, तिलावत करने और उसके मुताबिक जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वसल्लल्लाहु अला नबी अल करीम।